रहे हैं जी न्यूज 18, हर खबर का सच यानी पूरा सच। राजनीतिक दुनिया की हर पब्लिक अपराध पर तत्काल संज्ञान, किसने किया भ्रष्टाचार और कौन है अपराधी, हर खबर यानी पूरा सच देखना ना जी न्यूज 18 पर। Shoot up!
And the main message is that the crime never pays, but make the criminal pay for his crime. There's a famous line in the Bible, one who lives by the sword shall perish by the sword. And that is the message of our film. So people will get a lesson, but in a commercial garb. It is not something that monotonously boring. So we have got a good story within a reasonable thing. We have made a reasonably good picture with very good music. And for that, I would like to call one of my music director, Pradeep. Come. He has given fantastic songs in our film. Fantastic. Real. With a lot of melody, which is conspicuously absent in today's music. So there's a lot of melody given by him. You know, so he's this thing. And I want to tell you about Zubair. This is his second movie with me. One movie is on the verge of release. He has already worked with me in Rehim Dil Katil opposite Mukda Godse. And he has done a fantastic job. A brilliant dancer. We shot at Ajmer Dargah. And the song has shaped out very good. That's hopefully to release in December. Mr. Mukesh Malhotra is the producer. And this fellow also, he's an old friend of mine. He's there in all my movies. I'm directing one movie for Shubhir Mukherjee, Kajol's uncle. And that's going on the floor. I've taken both these guys for that movie. And a foreigner girl is there. So we are all part of the unit. Like brothers, we work like a team. And we do good work. Thank you. You really enjoy the movie. You really enjoy the movie. Thank you. Yeah. yeah, as the name itself says, the pagal kar diya tune, toh main toh pagal hi ho gaya hoon. Dekhiye, dada ke saath mein meri ye second film hai, aur bhi kaam kar raha hoon saath mein. So basically, what I believe ke kaam chalta rahe, kaam acha ho, aur itna cooperative environment hota hai wahan pe. और ड्यूरिंग शूटिंग आई कुड नॉट एबल टू फील कि मैं शूट कर रहा हूँ या मैं कहीं और किया बिकॉज व्हाट आई क्योंकि मैंने एज एन एक्टर आई हैव डन टीवी आल्सो राइट सो आई डोंट फील अ डिफरेंस बिटवीन मीडियम चाहे वो टीवी हो चाहे फिल्म्स हो चाहे एज हो व्हाटएवर द मीडियम इज जिस हिसाब से दादा शूट करते हैं और जिस हिसाब से टेकिंग होती है मुझे लगता नहीं कि मैं काम कर रहा हूँ तो आई एम ऑब्लिज्ड एंड आई एम वेरी ऑनर्ड कि गिरीश जी ने मेरे पे ट्रस्ट किया फॉर द होल फिल्म दादा ने बहुत अच्छा डायरेक्ट किया और रेस्ट इज ऑन ऑडियंस एंड ऑन गॉड लेट्स सी या इंशाल्लाह सर वुड यू लाइक टू से समथिंग फॉर अस फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू टू ऑल आप सब लोग यहाँ पे आए उसका बहुत बहुत शुक्रिया वैसे तो मैंने काफ़ी मल्टी स्टार्स के साथ काम किया है देवानंद जैकी श्रॉफ नसरुद्दीन शाह यशपाल शर्मा लेकिन दादा के साथ जो काम किया मैंने वो एक्सपीरियंस माइंड ब्लोइंग बहुत अच्छा था पागल कर दिया तूने इट्स अ वेरी यूनिक फिल्म यूनिक स्टोरी इसमें आपको सब कुछ मिलेगा लाइक रोमांस थ्रिलर सस्पेंस एक्शन और जो मेरा करेक्टर है वो शशि का है शशि जो है वो एक फनी का है मतलब अगर किसी को मारेगा भी तो एक स्टाइल में मारेगा अपोजिट तो मुग्धा गॉड से मैं उसमें इनका बॉयफ्रेंड का रोल प्ले कर रहा हूँ एंड बहुत अच्छी फिल्म है आप लोग जाइए देखिए इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा थैंक यू सो मच Thank you so much. Well, once again, sir, can you just tell us once again the date for the film getting released? Well, it's 26 October. Do watch out because I'll be the one to go and buy the tickets and you have to be the one again to go and stand in the line for buying the tickets. Hey, Hansika, come. Where are you? My God, we are really missing A you. A big round of applause for the lady on the stage. Come. Well, we should not call her a lady. Actually, she's a teenager. And she has sung the best song in the movie. And she's acted. Can we have a clip of it by her? If she can. If she can. He's a music. He's a gana gaake suna na. Tere naal first le wo wala. Few lines by you. Abhi Hansika ne jo gana act kiya hai usme. हंसी कौर वो गाने के लिरिक्स ऐसे हैं कि मेरे नाल फ्रेंडशिप कर ले नहीं तो मैं मर जावा मेरे नाल फ्रेंडशिप कर ले नहीं तो मैं मर जावा पुराने बॉयफ्रेंड छड़ दे नहीं तो मैं मर जावा थैंक यू सो मच हाथ ले या हाथ दे नहीं तो मैं मर जावा मेरे नाल फ्रेंडशिप कर Well, it is relating to the day-to-day life of normal people these days. जो generation आ रहा है आपने उस हिसाब से बिल्कुल उस गाने को बना दिया है। कोशिश किया देखते हैं अगर आगे के तो बाकी तो हम लोग जांच करने वाले कोई नहीं है बाकी सब बैठे हैं वो यही लोग जांच करेंगे।
अच्छा लगे बुरा लगे. सुनील सर प्लीज कैन यू जॉइन अस हियर ऑन द स्टेज. एक बार जोरदार तालियां बजाएं सुनील जी के लिए. इन्होंने हमारा माहौल अलग बना दिया अपने थोड़े से झटकों के साथ. सर थैंक यू सो मच आप यहाँ पे आए. सर आप कुछ बोलना चाहेंगे आज का इवेंट के बारे में? सबसे पहली बात तो वाकई दादा ने सही कहा, इस फिल्म का म्यूजिक बहुत ही मेलोडियस है. ये गाना अभी आपने दो लाइन सुनाई, एक तो हटके लाइन है, आज की लाइन है और मेलोडियस है. जोरदार तालियां प्लीज इनके लिए. थैंक यू वेरी मच. और दूसरा पागल कर दिया तूने, ये टाइटल है ये सुपरहिट है. उसकी वजह है कि एक सिर्फ फिल्म का टाइटल नहीं है, आज हिंदुस्तान का हर आदमी पीएम साहब से कह रहा है. ये पागल कर दिया तूने, तू चाहता क्या है? और लेडीज एंड जेंटलमैन गे यहाँ जितने महिला और पुरुष आए उनको मैं नमस्ते करता हूँ. जो बीच वाले आए उनको अति नमस्कार करता हूँ कि आजकल उनसे पंगा कोई ले नहीं सकता. पहले उनके लिए प्रॉब्लम था कि वो जब लड़कियाँ और महिलाएं यहाँ बैठती थी पुरुष यहाँ बैठते थे वो बीच में खड़ा होकर सोचता था मैं कहाँ बैठूँ, होता नहीं फैसला, एक तरफ पुरुष है दूसरी तरफ महिला, बीच में मैं हिला. लेकिन अब लीगल हो गया है, ई गर्ल जो है अब लीगल हो गई है, समझे. हाईलाइट ये है कि एक ऐसा ही मेरा दोस्त जो सुंदर लड़की को प्रपोज कर रहा था कि ऐसी सुंदर लड़की को प्रपोज कर रहा था, सुनने वाली बात है कि कल तक ये कहती थी मैं तुम्हें चाहूंगी युगो युगो, वाह वाह. कल तक ये कहती थी मैं तुम्हें चाहूंगी युगो युगो, आज एक अमीर मिल गया तो मुझ गरीब को कहती है युगो युगो. तो मैंने उसे कहा टेंशन मतलब भाई धारा 377 हट गई है, लड़कियों को भाव देने की जरूरत ही नहीं है. अगर समझो किरण खेर हाथ में नहीं आ रही तो किरण कुमार को पकड़ ले, टेंशन मत ले. तो ये जो फिल्म है पागल कर दिया तूने, ये जोक्स पार्ट लोग देखने जाएंगे और फिल्म की कहानी, फिल्म का मेलोडियस म्यूजिक और फिल्म की स्टोरी देखने के बाद वाकई फिल्म के प्यार में पड़ जाएंगे और हर आदमी कहेंगे कि पागल कर दिया तूने. म्यूजिकली और एंटरटेनमेंट के हिसाब से ज़बरदस्त फिल्म है. और हमारे महमूद साहब के लिए जो हमेशा मैं गाना गाता हूँ आज भी गा देता हूँ, थोड़ा सा माफ़ करना सर. इस गाने के बाद अगर गाना आपको अच्छा लगा तो जोरदार ताली बजाइए. सर मुझे एक हार गिफ्ट करेंगे. असली पारखी यही है. महमूद मेरे, हाँ अच्छा ये चाहिए. आप लोग डिसाइड कर लो. देखिए आप लोग मेरे साथ में हैं, आप लोग साथ में मेरे, अगर ये प्यार से नहीं देते तो छीन लेना, ठीक है. तो मैं हमेशा महमूद भाई के लिए कहता हूँ जिन्होंने हमेशा बड़े से लेकर छोटी सारी फिल्म रिलीज की है, हमेशा बड़ी बड़ी फिल्म करती है, एक छोटी सी फिल्म अभी आने वाली है. फिल्म का नाम क्या है? बिग बॉस. विग बॉस एक मेरी फिल्म आ रही है, विग पहनने वाली कहानी है, कॉमेडी फिल्म है आपको पता ही होगा, विग पहनने वाली कहानी है. एडिटिंग चल रही है और महमूद भाई रिलीज कर रहे हैं. जोरदार तालियां प्लीज इनके लिए. और जब ये हम जैसे छोटे प्रोड्यूसर को प्यार करते हैं उनको उनकी हिम्मत बढ़ाते हैं, यह इज अ यश चोपड़ा ऑफ ऑल खोपड़ा, यह है प्रेम चोपड़ा, सॉरी प्रियंका चोपड़ा, हमें छोड़कर निक के पीछे भाग गई. इतनी छोटी चॉइस. खैर महमूद साहब के लिए गाना मैं हमेशा सुनाता हूं, आज भी सुनाता हूं. महमूद मेरे तू है तो सिनेमा अपनी रिलीज है, इसलिए बॉलीवुड को तू ही अजीज है. महमूद मेरे तो सर बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमेशा हर महफिल में मुझे याद करते हैं. और हमारे पीआरओ साहब जो हमारे वसीम भाई को मैं हमेशा एज ए कलाकार, यहाँ पे जितने भी कलाकार बैठे सब हम सब कलाकार लोग हैं, सभी अपने अपने काम के कलाकार हैं. तो एक कलाकार होने के नाते वसीम भाई से एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूँगा. अभी मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ कि पीआरओ जो होते हैं ना, खासकर प्रेस वाले,
उससे बड़ा ताकतवर कोई नहीं होता, वो प्रेस का मतलब होता है दबाना, प्रेस। तो उनके लिए कहना चाहूँगा मैं पीआरओशिप के जो वसीम भाई के लिए, पीआर कभी कम नहीं करना, कोई सितम कर लेना, मर जाएंगे आर्टिस्ट वरना, इतना करम कर लेना। तो हमारा पीआरओशिप कभी कम मत करना, फ्रेंडशिप गई भाड़ में, पीआरओशिप होनी चाहिए। Thank you very much. God bless you all. Thank wow, you. That was wonderful. And taking the time out, can we call Reva on stage? Can we please have you on the stage? Let's put a big round of applause for a little girl who will be joining us here on the stage along with us. Come here. Come here. Ye bachpan ki kashna. She's our little star. Ek baar zorda taali aa jaye bachi ke liye yahan pe. Reva is her name. Well, she's taking all the limelight well over here on the stage. Ye bachpan ki Katrina Kaif hai. इसी वजह से कानून बदल दिया गया है। अच्छा बेटा, कुछ कहना चाहती हो? As Radhika Madan's childhood with Bhagyashree's son and Khamoshiyan with Tamanna Bhatia, I'm playing Tamanna Bhatia's childhood and now I'm doing URI with Vicky Kaushal and Yamini Gautam and my upcoming project is Bharat with Salman Khan and Disha Patni. Very good, very good, very good. और इंशाल्लाह बेटा तुम तो मुझे प्रियंका चोपड़ा से बड़ी कलाकार लग रही हो, क्योंकि उसने भारत छोड़ दिया तो अभी भी भारतीय है। बहुत अच्छा लगा, इतना इतने बचपन कि पागल कर दिया तूने, तो थैंक यू वेरी मच। जैसा आप देख रहे हैं ये पूरा ऑनसेंबल कास्ट है, हम सभी लोग एक एक अलग किरदार निभा रहे हैं। बहुत ही बढ़िया स्टोरी है, डायलॉग्स एकदम बहुत अच्छे हैं, बहुत दिनों बाद ऐसे डायलॉग कहने का मौका मिला है। एंड इट्स अ इंटरेस्टिंग फिल्म, जैसे आप देख रहे हो हम जुबैर के साथ पहली पिक्चर कर रही हूँ, सो इवन ही इज इन इट, सो वी आर क्वाइट एक्साइटेड एंड वी आर हियर फॉर यू टू सेलिब्रेट। देखिए खास तो जो जो स्क्रिप्ट आती है, जो खास लगती है, जिसमें हमें कास्ट करने का मौका मिलता है तब करते हैं। एंड आई थिंक दिस इज़ एनसेंबल कास्ट, सिर्फ मेरी कहानी नहीं है, सबकी अपनी अपनी कहानी है, सो आई थिंक दैट्स व्हाट इज़ इंटरेस्टिंग अबाउट दिस फिल्म। बहुत दिनों बाद मुंबई में पूरी शूटिंग की है, सो विच इज़ बहुत अच्छा लगता है। आई थिंक वी ऑल हैड फन एंड ऐसी कोई खास यादें नहीं बोल सकते, बिकॉज वी ऑल हैड फन ऑल द टाइम। या हमने बहुत फटाफट शूट किया, इतना मैं कह सकती हूँ, वेरी फास्ट शूटिंग, लाइक टुडेज पिक्चर है, पहले हम 60-60 दिन शूट करते थे, वी शॉट इन वेरी क्विक, लाइक इट वॉज अ फास्ट फिल्म। किस तरह का एक्सपीरियंस रहा शूटिंग का कास्ट के साथ? सी न्यू कमर, हम भी कभी न्यू कमर रह चुके हैं, तो आई अंडरस्टैंड, बट ये जुबैर इज नॉट ऑल्सो वेरी गुड एक्टर, हिज डन टीवी, उनको तो डायलॉग्स में कुछ प्रॉब्लम आते ही नहीं है, सो आई थिंक वी हैड फन एंड यू शुड आस्क द न्यू कमर्स हाउ दे, इफ वी वर गुड इनफ, हाउ दे हैव फेल्ट एक्चुअली वर्किंग विद मुक्ता। हां यस जी, देखिए एज पर द लास्ट इंटरव्यू आई सेड आल्सो अबाउट दिस थिंग दैट द लेडी हु इज जस्ट स्टैंडिंग बिसाइड्स मी इज वेरी कोऑपरेटिव, एंड मुझे लगा ही नहीं कि कभी मैंने इनकी फिल्में स्टार्टिंग में देखी थी, और नो आई एम यंग ओनली, यू आर यंग ओनली, सो दैट नॉट दैट थिंग, बट ऑन सेट वेरी कोऑपरेटिव एंड वेरी सपोर्टिंग। मुझे इतने कम लोगों के साथ मौका मिलता है जहाँ मुझे एक्शन रिएक्शन मिलता है और इतना सपोर्ट मिलता है, तो एज पर द टीवी या और कोई फिल्म जो कर रखी है मैंने, उससे कहीं ना कहीं आपको अपना फील होता है, अपनापना, और अगर दैट्स अ फ्रेंडली एनवायरनमेंट वाइल शूटिंग, तो 110% वी फील के यार वी आर मेकिंग फैमिली, वी आर नॉट मेकिंग फिल्म्स। देखिए बिग बॉस 12 की का तो पता नहीं, बट बिग बॉस की एक्स कंटेस्टेंट के साथ फिल्म कर रहा हूँ मैं, जिसके भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आया हूँ,
सो 12 से कोई उम्मीद नहीं है बट हाँ शी माइट वॉच फॉर यू आई डोंट वॉच बिग बॉस एट ऑल आई एम सॉरी बट मैं नहीं देखती सबसे बड़ा शो है इंडियन टेलीविजन का बट बहुत झगड़े करते हैं लोग मुझे झगड़े देखना बिल्कुल पसंद नहीं है सो सॉरी मैं नहीं बेस्ट ऑफ लक टू ऑल द कंटेस्टेंट्स देखना ही नहीं पसंद करते जाने का मौका लाइक बात ही नहीं होती अच्छा कुछ टिप्स देना चाहेंगे आप दुबे क्योंकि आप रह के आए हुए वहाँ पे बिग बॉस में मैं बिग बॉस में नहीं रह के आप कंफ्यूज हो गए शायद जुबैर खान को एक प्रोड्यूसर है मैं जुबैर के खान माइट बी बिकॉज ऑफ दैट आजकल बिग बॉस में ऐसे लोग आ रहे हैं किसी को याद ही नहीं है कौन है कौन नहीं तो पागल कर दिया तूने के साथ आप फिर इस फिल्म को लेकर आ रही है तो फैंस से क्या कुछ कहना चाहेंगे इतना ही कहना चाहूँगी प्लीज गो एंड वॉच दिस फिल्म इन थिएटर्स और जैसे आपने हमेशा आपका प्यार हमें दिया है इस बार भी दिए दैट्स ऑल थैंक यू फिल्म है बहुत अच्छी स्टोरी है और मैंने वैसे भी काफ़ी मल्टी स्टार के साथ काम किया है पर मुग्धा जी के साथ काम करके काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिला है तो मेरी यही गुजारिश है आपसे प्लीज़ इस फिल्म को देखिए बहुत अच्छी फिल्म है नहीं मैंने आपको अभी पहले बताया मैं ऑलरेडी काम कर चुका हूँ नसीर साहब के साथ जैकी श्रॉफ यशपाल शर्मा और मुग्धा जी शी इज़ अ वेरी फाइन एक्टर एंड वेरी नाइस नेचर का नेचर बहुत अच्छा है कहीं पर से कोई डर नहीं था बहुत ही कंफर्टेबल मैंने फील किया है और काफ़ी अच्छा लगा है काम करके काफ़ी सपोर्ट मिला है नथिंग द फिल्म इज़ वेरी गुड आपको जाके देखना चाहिए थिएटर्स में और मैं एक प्ले कर रही हूँ स्वीटी का कैरेक्टर जो मतलब एक टीनेजर लड़की है और मेरे नेचर से काफ़ी मिलती जुलती है मेरा कैरेक्टर सो आई प्लेड इट वेरी फाइनली सो यू शुड गो एंड वॉच द फिल्म इट्स वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी नाइस थैंक यू सो मच फॉर दैट कॉम्प्लीमेंट और सबसे पहली बात है क्योंकि फिल्म का म्यूज़िक बहुत अच्छा है और हर फिल्म का अपना एक USP होता है इस फिल्म का USP म्यूज़िक है तो हमने यही आइडिया प्लान किया था कि एक ईरानियन कॉन्सर्ट किया जाए और उसके ज़रिए इस फिल्म को प्लेटफॉर्म दिया जाए और इस प्लेटफॉर्म का जो फ़ायदा मिला हमें लोगों ने इन्जॉय किया म्यूज़िक को और म्यूज़िक के ऊपर फिर के जब उनको वो परफॉर्मेंस के बाद में हमने अपना चीज़ दिखाया तो वही रिएक्शन था वो रिएक्शन हमें देखना था तो इस फिल्म को म्यूज़िक के ज़रिए हम प्रमोट करेंगे ये डेफिनेटली मेरा आइडिया था जब मुझे ऐसा लगा जब ये फिल्म मेरे पास आई तो मैंने कहा कि कुछ ऐसा करते हैं जिसके लिए अट्रैक्शन हो म्यूज़िक के इस ट्रेलर लॉन्च के लिए तो हमने वसीम भाई के साथ बात की कि यार इस तरीके का प्रोग्राम है तो उन्हें आइडिया पसंद आई फिर हमने ये प्लान किया कि आज कॉन्सर्ट के ज़रिए इसका लॉन्च किया जाए देखिए फ्रैंकली मैं कहता हूँ कि अनप्रिपेयर्ड ट्रेलर था हम ट्रेलर के ऊपर इतना ध्यान नहीं दे पाए जितना हम इस इवेंट पे क्योंकि ये लोग ईरानियंस यहाँ आ गए थे हिंदुस्तान आ गए थे तो हमने ये सोचा कि जितनी भी जल्दबाजी में इसको पहले प्लान किया जब लोगों को ये टच दिया जाए कि हम प्रिपेयर्ड नहीं है फिर भी हम कर रहे हैं क्योंकि ये कॉन्सर्ट के ज़रिए लोगों को दिखाना चाहते थे कि ये एक ऐसी फिल्म है पागल कर दिया तूने जिसके ज़रिए हम मार्केट में आ रहे हैं मैंने ईरान के साथ में दो फिल्में की है मैं इससे पहले दिया मिर्जा के साथ में सलाम मुंबई किया हूँ ईरानियन प्रोडक्शन के साथ जुड़ा हूँ तो दे लव बॉलीवुड मूवीज़ दे लव बॉलीवुड म्यूज़िक स्पेशल म्यूज़िक के लिए वो पागल है तो इस फिल्म के लिए हमने पूरा प्लान करके आए थे कि हम म्यूज़िक के ज़रिए उनको जो दीवानगी थी वो इस फिल्म के म्यूज़िक के लिए थी एंड इसमें बोल्ड सीन्स कुछ नहीं होता है सीन्स पिक्चर की डिमांड होते हैं जैसी पिक्चर की स्टोरी है उस तरह के से थोड़े से सीन्स होते हैं और इतना कुछ ज़्यादा बोल्ड सीन्स नहीं है फैमिली ओरिएंटेड फिल्म है आप लोग आराम से जाके फैमिली के साथ देख सकते हैं इस फिल्म को फिल्म की शूटिंग बहुत अच्छी थी इनफैक्ट हमारे प्रोड्यूसर जी बहुत अच्छे हैं हमारे डायरेक्टर सर बहुत अच्छे सभी कास्ट एवरीबडी वॉज वेरी नाइस और यादें वही छोटी छोटी थी कई बार स्टंट्स मुझे बहुत सारे करने थे इस फिल्म में तो स्टंट्स करते करते बहुत बार मुझे चोट लग जाती थी और कुछ फ़नी यादें थी इतना कुछ एक्चुअली मैंने मार्शल आर्ट्स की ट्रेनिंग करी थी और वैसे मैं मार्शल आर्ट ट्रेनर हूँ ट्रेनर नहीं मतलब स्टूडेंट हूँ उसके बाद मेरे को फ्रैक्चर हो गया था मेरे पैर में बस उसकी वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम आई थी अदरवाइज इट वॉज वेरी गुड ऑल वॉज वेरी नाइस थैंक यू सो मच यदि आपके शहर में आसपास कोई घटना दुर्घटना या किसी तरह की खबर है तो जी न्यूज 18 पर वीडियो सहित पूरी वीडियो देख सकते हैं और हमारे जी न्यूज 18 को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
आप देख रहे हैं जी न्यूज 18, हर खबर का सच यानी पूरा सच।